क्या आपने कभी नोटिस किया है कि छींकते वक्त हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? जब हम छींकते हैं तो हमारा शरीर बहुत तेज़ दबाव बनाता है, खासकर सिर और चेहरे पर। इस दबाव से आंखों पर भी असर होता है। आंखें बंद करने का नेचुरल रिफ्लेक्स है ताकि इतनी तेज़ छींक के दौरान आंखों को कोई नुकसान ना पहुंचे। एक और वजह यह भी है, हमारी आंखों और नाक के बीच नसें जुड़ी होती है, तो जब नाक में जलन से छींक आती है तो आंखें अपने आप बंद हो जाती है। वैसे कोशिश करके देखो, आंखें खुली रखकर छींकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, लेकिन एक चीज़ मुमकिन है, क्यूरियस फैक्ट्स को सब्सक्राइब करना।